सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अरसलान अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक्स। तो फ्रेंड्स, आज हम आए हैं बुलेट वन मोटर स्पोर्ट्स पर और हमारे साथ हैं वहाज भाई जो कि इस शोरूम के ऑनर हैं। ये शोरूम मैकलोड रोड पर वाक़ है। तो आज जिस बाइक का रिव्यू आपके लिए लेकर आया हूँ वो है एलिगेंट मॉडल है और ये 400 सीसी बाइक है, ड्यूल सिलेंडर है। बाकी मज़ीद डिटेल क्या है, इसकी प्राइस वगैरह क्या क्या चीज़ें हैं, हमें वहाज भाई इस बारे में गाइड करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वहाज भाई। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम भाई, क्या हाल है? ठीक है। अच्छा, जब मैंने ये बाइक देखा तो ऊपर से मैंने रेड शर्ट पहनी हुई है, ऊपर से आप रेड बाइक का रिव्यू ले आए हैं, तो मैं सोच रहा था कि बस अभी इस पर बैठूँ और लेके निकल जाऊँ इसको। तो मैं ले जाऊँ इस बाइक को? अस्सलाम भाई, आपकी बाइक है, ये आप ही की है, आप अच्छा, ले जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा वाज भाई, थोड़ा सा बताएं कि क्या डिटेल है, क्या स्पेक्स हैं, थोड़ा सा क्वालिटी के बारे में बताएं, क्योंकि मैं आपके जितने भी बाइक्स देख रहा हूँ उनकी कलर क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी, और फिर जब मैं प्राइस सुनता हूँ तो मैं फिर हैरान रह जाता हूँ कि मार्केट से काफ़ी रिजनेबल प्राइस है आपकी। तो ये जादू कैसे कर लेते हैं आप मार्केट में? जी अस्सलाम भाई, ये स्पेशल हमने मॉडल ऑर्डर पे रेडी करवाया है और एलिजेंट मॉडल है। इसकी क्वालिटी हमने सिर्फ कस्टमर को देखना होता है, पैसा तो आने जाने वाली चीज़ है, लेकिन हम मेन चीज़ जो फोकस करते हैं कस्टमर को करते हैं कि यार कस्टमर क्या मांग रहा है। क्योंकि कलर्स ये वो स्कीम है कि जो पूरे पाकिस्तान में आपको ये वाला मॉडल कहीं से भी नहीं मिलना। आप शोरूम में जहाँ पर मर्जी पता कर लें, ये वाला मॉडल और ये क्वालिटी आपको कहीं से भी नहीं मिलनी। क्वालिटी हमने देख ली, पेंट क्वालिटी देख ली, सारा कुछ। अभी हम 360 में भी आपको मज़ीद क्लोज करके कैमरा दिखाएंगे भी इसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन नाज़रीन का ये होता है, जो भी ये रिव्यू देख रहा है, जो भी इस बाइक को देख रहा है, सबसे पहला क्वेश्चन उसके माइंड में यही आएगा कि क्या इसके पार्ट्स अवेलेबल हैं या नहीं। तो पार्ट्स को लेकर थोड़ा सा मैं हर वीडियो में वैसे बताता तो हूँ आपको, लेकिन कोई बंदा नया भी होता है, उसे इस चीज़ का नहीं पता कि यार पार्ट्स अवेलेबल होते, वो बाइक ही छोड़ देता, कहता पार्ट्स नहीं मिले चलो जाओ मारो गोली। लेकिन ऐसी बात नहीं है, इन्होंने इन्वेस्ट किया है पार्ट्स पे भी। मैंने खुद इनका एक पार्ट्स की वीडियो भी बनाई है, वो भी आप मेरे चैनल पर मुलाहिजा कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो पार्ट्स के बारे में एक बार फिर दोबारा हम नाज़रीन को गाइड कर दें कि पार्ट्स इसके अवेलेबल हैं, क्या चीज़ है। ये अस्सलाम भाई, आपको पहले भी बताया था कि इसके कस्टमर के साथ बाइक के साथ जो भी बाइक आ रही है उसके साथ हम सारे पार्ट्स भी मंगा रहे हैं। और अब बात कर लेते हैं इसकी वारंटी के बारे में, क्योंकि अक्सर शोरूम्स वाले कहते हैं जी बाइक इधर है तो वारंटी है, शोरूम से जैसे ही बाहर निकला आपकी अपनी जिम्मेदारी होगी। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, कितनी वारंटी देते हैं आप? नहीं अस्सलाम भाई, ऐसी कोई बात नहीं है कि शोरूम से बाइक निकले कस्टमर की जिम्मेदारी है। कस्टमर हमारा अपना कस्टमर है, उसका अपना शोरूम है, वो जब मर्जी है जैसे मर्जी है। लेकिन जो उसकी वारंटी की जो बात है वो हम 3 मंथ्स की वारंटी देते हैं कस्टमर को, ठीक है ना। ओवरऑल बाइक की वारंटी है। जो इलेक्ट्रिक चीज़ है जैसे लाइट हॉर्न बल्ब वगैरह आ जाता है, वो चीज़ें शामिल आ जाती हैं, तो उस चीज़ की कोई वारंटी नहीं है। उसके अलावा ओवरऑल बाइक की हर चीज़ की आपको वारंटी है। चलें, ये तो बता दिया आपने इसकी 3 मंथ्स की वारंटी है और वारंटी के बारे में भी आपने गाइड कर दिया है। क्या अगर कोई बंदा इसको परचेज़ करता है और फिर बाद में आपको सेल करने आता है, तो उसके बाद जब आप इसको दोबारा सेल करते हैं तो उसकी भी कोई वारंटी वगैरह देते हैं, या बस वारंटी एक बार दी तो वो ख़त्म होगी? नहीं अस्सलाम भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। ओवरऑल बाइक की हम वारंटी देते हैं। ये नहीं है कि कस्टमर ले गया, दोबारा भी अगर कस्टमर हमारे पास बाइक ले आता है तो उसको भी हम जो यूज़ बाइक होती है उसको भी हम 1 मंथ की वारंटी देते हैं। ओवरऑल बाइक की वारंटी होती है। उसको भी अगर किसी किस्म का कोई भी प्रॉब्लम अगर आ जाए तो हमारे पास अपने मैकेनिक्स मौजूद हैं, उसका जो भी प्रॉब्लम होगा उसका सॉल्व किया जाएगा। सही। मतलब ये सेटिस्फेक्शन, कस्टमर की सेटिस्फेक्शन है कि अगर वो यूज़ में भी यहाँ से बाइक परचेज़ कर रहा है तो उसकी भी 1 मंथ की तक की आपको वारंटी मिलती है। और मैंने ऐसा रूल किसी भी शोरूम में नहीं देखा। यूज़ बाइक तो वो कहते हैं कि बस ले जाओ, आपका कोई भी मसला हुआ उसके, इवन के यूज़ बाइक कोई लेके जाता है फिर सेल करने आता है तो बड़ी अमाउंट टूटती है। तो यूज़ बाइक अगर कोई आपसे लेके जाता है और अगर वापस सेल करने आता है तो वो भी आप वापस परचेज़ कर लेते हैं उससे? जी सर भाई, बिल्कुल हम कस्टमर से परचेज़ भी कर लेते हैं, डिपेंड ऑन कंडीशन। अच्छा वाज भाई, ये बताएं कि अब मैं आपसे बाइक परचेज़ कर लेता हूँ, ठीक है, मुझे अर्जेंट, मैंने आपसे बाइक परचेज़ कर लिया, फ़र्ज़ करें 5-6 लाख रुपए का मैंने आपसे बाइक परचेज़ कर लिया है, तो मुझे अर्जेंट कल कैश की ज़रूरत पड़ गई है, या चलो महीने बाद मेरी कंडीशन मैंने ऐसी रखी हुई है, तो मुझे बताएं कि आप दोबारा इसको परचेज़ कर लेंगे और अर्जेंट मुझे कैश मिल जाएगी, या क्या उसका तरीक़ेकार होता है? जी अस्सलाम भाई, हमारे 2 क्राइटेरिया हैं। या तो हम सेल बेस पे कस्टमर से हम परचेज़ कर लेते हैं और या तो हम उससे कैश पेमेंट करके बाइक परचेज़ कर लेते हैं। ये दोनों सहूलतें कस्टमर को मिल जाती हैं हमसे। सही, यानी कि मतलब ये एक चेक है आपका, इसको कभी भी आप दोबारा कैश करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हम इस बाइक का 360 रिव्यू लेंगे और आपको दिखाएंगे क्लोज से कि इस बाइक की जो बिल्ड क्वालिटी है, मज़ीद स्पेसिफिकेशन क्या है, टायर साइज़ क्या है, और सबसे अच्छा जो मुझे एक चेंज इसमें लगा वो इसके अलॉय रिम्स पे आप देख सकते हैं कि अगर बाइक रेड कलर का है तो अलॉय रिम्स पे जो इसके ऊपर कलर हुआ है वो भी रेड कलर का कलर हुआ है। तो ये क्लोज से आपको दिखाऊँगा तो ही आपको पता लगेगा, आपको रिव्यू देखने का मज़ा आएगा। वीडियो आपने पूरी देखनी है। तो चलिए चलते हैं अपने 360 रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड, जैसा कि आज भाई ने हमें इस बाइक की डिटेल दी, अभी हम बात कर लेते हैं कुछ इंटरनल स्पेक्स के बारे में और दिखाते हैं आपको इसका 360। तो सबसे पहले बाइक के इर्द गिर्द घूम के आपको दिखा देते हैं। रेड एंड ब्लैक की कम्बिनेशन है और अगर दूर से देखा जाए तो आपको इसका जो नाम है वो एप्रेलिया से मिलता जुलता लगेगा, लेकिन ये एप्रेलिया नहीं लिखा हुआ, ये एलिगेंट मॉडल है और ये 400 सीसी है। इंजन की बात कर लेते हैं तो इस बाइक में जो इंजन मिलता है वो 400 सीसी ड्यूल सिलेंडर वाटर कूल इंजन है
और बार बार आप कहते हो कि यार बाइक की दूर से भी लुक दिखाया करो, दूर से भी देख लीजिए। फ्रंट लुक भी आपको दिखा देता हूँ इसकी। फ्रंट पर की अगर बात कर लें तो यहाँ पर आपको ड्यूल प्रोजेक्शन हेडलैम्प फ्रंट पर देखने के लिए मिलते हैं। इनकी जो ब्राइटनेस वगैरह वो भी मैं आपको ऑन करके चेक करवा देता हूँ। ये हमने इसको ऑन कर लिया और बड़े ही मज़े के इंडिकेटर्स के साथ आपको इसके DRL देखने के लिए मिलते हैं। अगर आप हम इसको इंडिकेटर्स ऑफ़ करते हैं तो आपको इसमें DRL देखने को मिलता है। जैसा कि मैं इस ऑप्शन में आपको देख रहा हूँ, अब उस साइड का जो इंडिकेटर है ना वो ऑन है और यहाँ पर DRL ऑप्शन ऑन है। जब वहाँ पर इंडिकेटर ऑफ़ करेंगे तो यहाँ पर भी DRL ऑन हो जाएगी। मैं आपको करके भी चेक करवा देता हूँ। ये देखिए, बड़ी ही मज़े की DRL ऑप्शन जो नाइट में मज़ा करती है, उसके अलावा एक DRL ऑप्शन जो कलर्स के साथ यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलती है। और अभी इसकी हेडलाइट ऑन करते हैं और चेक करते हैं इसकी जो ब्राइटनेस वगैरह है वो कैसी है। ये मैंने इसकी हेडलाइट ऑन कर दी है और यहाँ पर जो इसके प्रोजेक्शन लैंप है उनमें LEDs का इस्तेमाल किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके अलावा रेयर लाइट्स की बात कर लें, इंडिकेटर्स ये साइड फेयरिंग पर भी आपको इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं, उसके DRL में भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। रेयर पर बात कर लेते हैं तो रेयर पर आपको LED बेस जो है इसके रेयर लाइट मिलती है और इसके साइडों पर लावा ब्लू कलर की लाइट जो है वो यूज़ की गई है और काफ़ी अच्छा जो है इसमें आपको देखें कि अगर दूर से देखा जाए तो काफ़ी अच्छी एक लुक देखने के लिए मिलती है। इंडिकेटर्स अगर रेयर की बात करें तो इनके जो इंडिकेटर्स की जो रेयर की जो ब्राइटनेस है वो मैं आपको चला कर चेक करवा देता हूँ। इसमें हैज़ल लाइट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, देखें। और अभी फ्रंट पर भी आपको दिखाता हूँ, जो जहाँ पर आपकी DRL चल रही थी वहाँ पर अभी इसके इंडिकेटर्स ऑन होंगे। एक तो आपको बॉडी पर देखने के लिए मिलते हैं और ये देखिए फ्रंट पर इंडिकेटर्स के साथ इसकी ये ऑप्शन है। और ये ज़्यादातर जो ऑडी स्टाइल में इंडिकेटर्स ऑन होते हैं वो स्टाइल इसको कहा जाता है। इस साइड से भी आप बाइक की जो क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी है, वो मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं इसके फ्रंट टायर की। आप इसका फ्रंट टायर मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। अगर इसके साइज़ की बात कर लें तो यहाँ पर आपको इसका जो साइज़ मिल जाता है वो 110/70 का इसका साइज़ मिल जाता है और 17 इंचज़ की आपको यहाँ पर अलॉय रिम्स देखने के लिए मिलते हैं। अलॉय रिम्स की जो क्वालिटी है मैंने आपको कहा था करीब से आपको दिखाऊंगा, ब्लैक एंड रेड यहाँ पर भी कम्बिनेशन की गई है। उसके अलावा अगर इसकी डिस्क ब्रेक की बात करें तो ड्यूल पिस्टन कैलिपर सिस्टम की ड्यूल डिस्क ब्रेक्स आपको देखने के लिए मिलती हैं। और दूसरी तरफ से भी मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी जो डिस्क ब्रेक की जो बिल्ड क्वालिटी है वो आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। रेयर टायर पर आपको लिए चलते हैं, रेयर टायर का जो साइज़ है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। इसके रेयर टायर के साइज़ की बात करें तो 150/70 का आपको रेयर टायर मिल जाता है। 17 इंचज़ के यहाँ पर भी सेम अलॉय रिम्स देखने के लिए मिलते हैं। उसके साथ साथ अगर इसकी डिस्क ब्रेक की बात कर ली जाए तो सिंगल पिस्टन कैलिपर सिस्टम की सिंगल हैवी ड्यूटी डिस्क ब्रेक आपको देखने के लिए मिलती है। और इसकी जो डिस्क ब्रेक की जो क्वालिटी है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। स्विंग आर्म की जो क्वालिटी है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। उसके साथ साथ फ्रेंड्स अभी आपको लिए चलता हूँ इसके मीटर पर। इसका जो मीटर है उसमें आपको डिजिटल ऑप्शन देखने के लिए मिलती है और एनालॉग ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एनालॉग में आपको टैकोमीटर मिल जाता है और दूसरी तरफ आपको डिजिटल मीटर मिलता है। और जो डिजिटल में ऑप्शन आपको मिलती है स्पीडोमीटर की, टाइम क्लॉक वगैरह, फ्यूल गेज वगैरह, गियर इंडिकेशन वगैरह की ऑप्शन आपको मिलती हैं। और कुछ लाइट्स की ऑप्शन है जिसमें हैज़र्ड लाइट्स ऑन है, डिपर अगर आप करते हैं तो ये ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो अभी हम बात कर लेते हैं इसके हैंडल बार की। इसके अगर राइट पर देखें तो आपको किल स्विच ऑप्शन मिलता है, हेडलाइट ऑन ऑफ का ऑप्शन है, नीचे आपको जो सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है। और उसके साथ आपको जो एक एक्स्ट्रा फीचर्स बाइक में देखने को मिलता है, इसमें कुछ ये सिस्टम भी है। ये देखिए इसमें लॉक अनलॉक वगैरह के ऑप्शन है। उसके साथ इसकी जो की क्वालिटी है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। और जो इसका हैंडल बार है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। एक देखा जाए तो अब जो नए डिज़ाइन जो नई लुक के बाइक आ रहे हैं उसमें इस तरह का ही जो है हैंडल बार यूज़ किया जाता है। उसके साथ साथ लेफ़्ट ग्रिप की बात कर लें तो एक सॉफ्ट क्लच आपको देखने को मिलता है, डिपर की ऑप्शन, हाई एंड लो बीम, हैज़र्ड लाइट्स का ऑप्शन। जितने भी नए मॉडल आ रहे हैं अब आपको उसमें हैज़र्ड लाइट्स का ऑप्शन जो है वो देखने के लिए मिलेगा। ऑटो इंडिकेटर और नीचे हॉर्न का ऑप्शन आपको मिल जाता है। हॉर्न की जो साउंड है वो आपको सुना देता हूँ, ठीक हो गया। इसके अलावा फ्रेंड्स इसके टैंक को आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। इसके टैंक में आप तकरीबन 14 लीटर यानी कि 14 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं। जो फ्यूल एवरेज ये आपको देता है लॉन्ग पर 30 to 35, अगर शॉर्ट की बात करें तो तकरीबन 20 to 25 किलोमीटर पर लीटर ये बाइक देने की सलाहियत रखता है। उसके साथ जो इसकी सीट की जो सॉफ्टनेस है वो भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। कुछ बाइक्स की जो सीट्स होती हैं वो हार्ड होती हैं, लेकिन यहाँ से आपको क्वालिटी का पता लगता है। ये देखें मैं हाथ रख रहा हूँ तो काफ़ी सॉफ्ट है, राइडर के लिए भी और पिलियन के लिए भी सॉफ्ट सीट इसमें यूज़ की गई हैं। तो फ्रेंड्स अभी बात कर लेते हैं इस बाइक में जो इंजन है उसकी मज़ीद स्पेक्स के बारे में आपको बताता चलूँ कि ये 400 सीसी इंजन है, ड्यूल सिलेंडर के साथ ये इंजन आता है। उसके साथ साथ अगर इसकी हॉर्स पावर की बात कर लें तो इसमें हमें 27.6 bhp की हॉर्स पावर मिल जाती है जो कि 8300 RPM में मिलती है। इसके अलावा अगर इसकी टॉर्क की बात कर जाए तो 28.0 न्यूटन मीटर की आपको इसकी टॉर्क मिल जाती है। टॉप स्पीड की बात कर लें तो ये बाइक तकरीबन 180 to 185 किलोमीटर पर आवर चलने की सलाहियत रखता है। तो फ्रेंड्स एक बार फिर आपको इस बाइक का टोटल 360 व्यू दिखा देता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग नीचे कमेंट्स करते हैं कि बाइक अगर आप करीब से
दिखाते हैं तो दूर से भी दिखाया करें। ये इसका टोटल 360 व्यू है, आप देख सकते हैं ऊपर से, नीचे से, साइड से, राइट, लेफ़्ट, बैक, फ्रंट, टायर वगैरह सब कुछ आपको इसमें नज़र आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स ये इस बाइक का 360 व्यू है। अभी हम चलते हैं अपने फेस कैम के आगे और बात करते हैं इसके वेरिएंट्स और प्राइस के बारे में। तो बात भी थोड़ा सा एक्सप्रेशन दें। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपको ये एग्जॉस्ट साउंड पसंद नहीं आ रहा, मज़ीद बेहतर करना चाहते हैं तो आप बुलेट वन मोटरस्पोर्ट पे इनके पास एग्जॉस्ट भी अवेलेबल है। ये ऑप्शन अवेलेबल है इनके पास कि आप इसका एग्जॉस्ट चेंज करवा सकते हैं, अपनी मर्ज़ी का एग्जॉस्ट लगा के अपनी मर्ज़ी की पसंद का साउंड इसमें आप चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने ये रिव्यू देखा, मैं उम्मीद करता हूँ रिव्यू तो आपको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस के बारे में। और प्राइस पर जाने से पहले आपको ये बता दूँ कि इस बाइक को आपको सिर्फ लाहौर में इंस्टॉलमेंट प्लान भी देखने के लिए मिलेगा, यानी कि अगर आप एकदम इतनी प्राइस नहीं भर सकते तो आप इसको इंस्टॉलमेंट पर भी परचेज़ कर सकते हैं। उसका क्या क्राइटेरिया हमें वाज भाई बताएंगे। जी अस्सलाम भाई, एक कस्टमर को हम लीज़ पे भी बाइक देती है, लेकिन आपको दोबारा बताता चलूँ कि सिर्फ हम लाहौर में डील कर रहे हैं, आउट ऑफ सिटी डील नहीं कर रहे, ठीक है ना। लेकिन हम कस्टमर को फिर बाद में, ये मैं बात दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि कस्टमर को हम यही रिकमेंड करते हैं कि वो यूज़ बाइक जो है वो ले ले और इंस्टॉलमेंट पे ना बाइक ले, क्योंकि ब्रांड न्यू बाइक लेगा तो उसको बाइक महंगा पड़ेगा। और अगर फॉर एग्जांपल कस्टमर कहता है जी हमें लीज़ पे ही चाहिए, तो उसको लीज़ पे भी बाइक मिल जाएगा, ठीक है ना। तो कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी, उसका एक चेक होगा, एक कस्टमर का चेक होगा, एक वारंटर का चेक होगा, वो दोनों चीज़ें रिक्वायरमेंट पूरी कर देगा तो उसको बाइक मिल जाएगी। अच्छा, जैसा कि आपने बताया कि इंस्टॉलमेंट पे अगर किसी को लगता है महंगा मिल रहा है बाइक तो वो यूज़ बाइक की तरफ भी जा सकता है। लेकिन क्या अगर बंदा कहता है कि यार मैं इंस्टॉलमेंट पे नहीं लेना चाह रहा, यूज़ भी नहीं लेना चाह रहा, न्यू लेना चाह रहा हूँ, तो मुझे आप डिस्काउंट करेंगे? मैं पीके बाइक से वीडियो देख के आया, तो उसमें आप क्या प्यार मोहब्बत करेंगे कस्टमर के साथ? असलान भाई, आपका तो कस्टमर हर कोई आके हमें बताता ही है, तो उसको हम जितना फेवर हो सकती है हम देते भी हैं। और आपने एक और बात की हुई है कि भाई मेरी तरफ से जो भी कस्टमर आया तो उसको आपने हेलमेट गिफ्ट करना है, तो हम उसको हेलमेट भी गिफ्ट करते हैं और उसको हम स्पेशल डिस्काउंट भी करेंगे। बिल्कुल फ्रेंड्स, ये मेरा रूल है कि अगर मैं जिस शोरूम पे भी जाता हूँ, मैं जैसे जिनके भी रिव्यूज़ करता हूँ, मेरा ये होता है कि आप अगर मेरा बताएंगे, ख़ासतौर पे यहाँ पर बुलेट वन मोटर स्पोर्ट्स वाले तो मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं इस लिहाज से, क्योंकि कस्टमर का जो फीडबैक होता है मुझे मिलता रहता है साथ साथ। और वो मुझे बताते हैं कि हम यहाँ पर गए हैं, बाइक कितने का था, हमें काफ़ी अच्छा खासा डिस्काउंट मिल गया और हम बाइक लेकर ही वहाँ से आए हैं, खाली हाथ नहीं आए। अच्छा वाज भाई, जैसा कि हमने वीडियो के शुरू में बताया कि हम प्राइस के बारे में भी आपको बताएंगे, तो पहले ये बता दें कि इस बाइक में वेरिएंट्स कितने आते हैं। जी अस्सलाम भाई, ये इसमें 400 सीसी भी है और इसमें 300 सीसी जो है वो वाटर कूल इंजन है, जो कि पूरे पाकिस्तान में आपको कहीं से भी नहीं मिलना। और इसमें 250 सीसी भी आपको मिल जाएगा, लेकिन जो ये वेरिएंट है ये 400 सीसी है, इसकी जो प्राइस है वो 7 लाख है। और नाजरीन, जैसे कि मैंने वीडियो के पहले भी आपको बताया कि इन्होंने 7 लाख प्राइस बताई है। अगर आप पीके बैग्स का बताएंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, इसमें डरना नहीं है प्राइस सुन के आपने। तो बस लास्ट में आपका होस्ट अरसलान अहमद और वहाज भाई आपसे इजाज़त चाहेंगे इस वक्त साथ के। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, वहाज भाई को भी अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।